نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين اسٹیج پہ جلوہ افروز عزت ماب علماء کرام معزز خواتین و حضرات میرے عزیز بھائی عقیل قادر صاحب اور عزیز بھائی شکیل قادر صاحب نے اپنے والد گرامی دادا جان دادی جان اور خاندان کے دیگر فوت شدگان کے لیے آج کی اس محفل کا اہتمام کیا ہے. مجھے یہاں آ کے پتہ چلا کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کی محفل ہے. میرے ذہن میں تھا کہ یہ محفل میلاد ہے. عزیزم عقیل قادر صاحب اس حوالے سے بڑے سمجھدار ہیں کہ ایصال ثواب کی اس خوبصورت تقریب کو انہوں نے محفل میلاد کے خوبصورت لفافے میں پیش کرنے کی کوشش کی ہے. اللہ پاک اس کاوش کو قبول فرمائے. دعا اور ایصال ثواب کے حوالے سے آپ نے بہت کچھ سماعت فرما لیا. میں ایک دو باتیں عرض کرتا ہوں. آپ حضرات اور میری بہنیں جو اتنی دیر سے بیٹھی ہیں، کیا ہمیں صرف یہ لنگر ہی ملے گا یا ہمارے اس سے کچھ اور بھی آئے گا؟ اس لنگر کی بھی بڑی شان ہے، مگر اس پہ میں ایک مولا کائنات مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان گرامی، جسے حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر مزری کے اندر لکھا ہے، اور علم کی دنیا میں، فقر کی دنیا میں، تصوف کی دنیا میں، زہد کی دنیا میں، ورع کی دنیا میں، تقوی کی دنیا میں قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ اس درجے پہ فائز ہے کہ ان کے مرشد گرامی حضرت مرزا مظہر جان جانا ارشاد فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جب رب مجھ سے پوچھے گا کہ تو کیا لے کے آئے گا آیا ہے، میں کہوں گا میں قاضی ثناء اللہ پانی پتی کو لے کے آیا ہوں. اتنے پائے کا عالم دین اور سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کا بہت بڑا مرد کلندر، انہوں نے مولا کائنات مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان گرامی نقل کیا ہے تفسیر مزری کے اندر. فرماتے ہیں حضور مولا کائنات نے ارشاد فرمایا، جب کوئی شخص قبرستان میں جائے اور وہاں جا کر ایک بار الحمد شریف، سورہ فاتحہ اور 11 بار سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد یہ پڑھ کر اس کا ثواب
पहले कब्रिस्तान को पहुंचाए। ईसाले स्वाब के हवाले से आपने बहुत सारी अहादीस कुरानों सुन्नत की रोशनी में समात फरमा ली है। फरमाते हैं जब कोई शख्स वहां जाके सूरह फातिहा एक बार और 11 बार कुल शरीफ पढ़ के उसका सवाब कब्रिस्तान वालों को पहुंचाता है, तो जितना सवाब अहले कब्रिस्तान को मजमूही तौर पर मिलता है उस सारे सवाब का मजमूआ उस पढ़ने वाले को नसीब होता है, इतना सवाब उसे मिलता है। तो ये बैठना रायगा नहीं जाता। और फिर ये दुआ जो है, दुआ ये तकदीर को बदल देती है। और अब दुआओ नूर समावाते वल अर्द, दुआ जमीनों आसमां का नूर है। अद्दुआ मुखल इबादा, दुआ सारी इबादतों का मगज है। दुआ जहां भी मांगी जाए मालिकुल मुल्क की रहमत की जड़ी जो है वो बरसने लगती है। मगर हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह जिनके तवस्सुल से बरे सगीर पाक को इनमें इल्मे हदीस आया, वो फरमाते हर दुआ मालिक सुनता है और कबूल फरमाता है। और अल्लाह पाक की तो ये शान है कि इन्नल्लाह हयुन करीमुन यस्तखजी अन यरुद्दा यदा अब्दिही सिफरा, वो मालिक है ही है, करीम है, उसे इस बात से हया आती है कि कोई उसकी बारगाह में हाथ उठाए और वो खाली वापस लौटाए, ये नामुमकिनात में से, ये नामुमकिनात से वो खाली वापस नहीं लौटाता, वो दामन भर के अता करता है। और कभी कभी दुआओं से, किसी बुजुर्ग की दुआ से, ये आपने पहले कई बार सुना होगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना कुर्ता हजरत फारूक आजम और हजरत अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह अन्हु को देकर फरमाया ये कुर्ता अवैसे करनी को देना और उनसे मेरी उम्मत के हक में दुआ कराना, क्यों? उनकी दुआ की बरकत से अल्लाह पाक मेरी उम्मत के 70,000 लोगों को माफ फरमा देगा। तो दुआ जहां भी मांगी जाए। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह जो बड़े वली कामल हो गुजरे और जिन्हें ये शर्फ हासिल है कि आका करीम की बारगाह में उन्हें हुजूरी का ये मकाम हासिल है कि वो सरकार की बारगाह में सरकार को पंखा जलाने का इजाज पाते, वो फरमाते शुनीदम शुनीदम के दर रोज उम्मीद भीम बदारा बने का बबख्शत करीम। फरमाते मैंने अपने बुजुर्गों से सुना है, औलियाए कामलीन से सुना है, अल्लाह पाक नेक लोगों की दुआओं से बदों को बदकारों को जो है वो माफ फरमा देगा। तो दुआ जहां भी मांगी जाए अल्लाह पाक की रहमत का नजूल होता है। मगर हजरत शेख अब्दुल हक मुहद्दस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, चूंकि मेरे ज़हन में यह भी था कि यह मजलसे मीलाद है, महफिल मीलाद है, ईसाले स्वाब की तकरीब, फरमाते हैं वो दुआ जो महफिल मीलाद में मांगी जाए मालिकुल मुल्क उस दुआ को कभी रब नहीं करता, उस दुआ को कभी नहीं ठुकराता। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी इस मजलस को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, जो ईसाले स्वाब की मजलस है, जो महफिल मीलाद की मजलस है, मालिकुल मुल्क ने हमें कुरान हकीम अता फरमाए। कुरान हकीम का हर अंदाज और हर उसलूब वो निराला है, वो अनोखा है, वो जुदा है। मालिकुल मुल्क ने हमें नमाज अता की, फरमाया अकीमुस्सला, आम अंदाज अपनाया। हमें जकात अदा करने का हुक्म दिया, फरमाया आतु ज़का, ज़कात दो। हमें हज और उमरा करने का हुक्म दिया, फरमाया अतिमुल हज वल उमरा। अला हाज़ल क़ियास में कहां तक गिनूं? ये एक आम और सादा सा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसलूब इस हवाले से अपनाया है। मगर जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब की आमद का जिक्र किया तो एहतमाम किया। हम एहतमाम करते हैं, झंडियां लगाते हैं,
लाइटें लगाते हैं, कालीने बिछाते हैं, बैनर लगाते हैं। मालिकुल मुल्क ने आमदे मुस्तफा पर कुरान हकीम में बैनर लगा दिए, झंडियां लगा दी, एहतमाम किया। क्या किया? फरमाया नमाज का जिक्र तो हकीम सलाह से कर दिया है, मगर आमदे मुस्तफा का जब जिक्र किया तो फरमाया नहीं, आम नहीं, खास अंदाज से करूंगा। क्यों? फरमाया लकद, लाम ताकीद का, कद ताकीद का, लकद जाअकुम, अलबत्ता ताकीद, आया है तुम्हारे पास रसूल, बड़ी शान वाला रसूल। उलमा बैठे हैं, ये रसूल उनके ऊपर जो दो पेशी आई हैं, ये से नकरा मखसूसा कर रही हैं। इसका माना यह है कि कायनात में 1,24,000 कमोबेश जो नबी और रसूल आए वो सारे रसूल थे, मगर आमिना का लार जब आया वो रसूल आजम बन के आया। लकद जाअकुम वो आया है, आता वो है जिसका वजूद पहले होता है, कब से था जब कब भी न था। इसलिए सरकार ने इरशाद फरमाया कुन तो नबीयम व आदमो बैनल मा वत्तीन, मैं उस वक्त भी नबी था, मैं उस वक्त भी नबी था जब हजरत आदम मट्टी और पानी में थे। और एक इन मकाम पर इरशाद फरमाया कुन तो नबीयम व आदमो बैनर रूह वल जस्म, हजरत आदम अभी रूह और जिस्म के मरहले तय कर रहे थे, मेरा नबी उस वक्त भी नबी था जब कुछ भी ना था, था भी ना था, न आदम न आदमियत, न बशर न बशरियत, न नौ नौयत, न कम न कमियत, न शजरो हजर थे, न शमसो कमर थे, न बहरो बर थे, न हूर मलिक थे, न ये हवाएं, न ये फजाएं, न हवाओं के फर्राटे थे, न फजाओं के सन्नाटे थे, न मैकदे की छलबल थी, न सागर की हलचल थी, न रिंदों की उफ्ताद थी, न जाहिदों की फरियाद थी, न गंगा की नहरें थी, न जमुना की मौजें थी, न फलक भूस को असार थे, न निशात अंगेज आबिशार थे, न 14 तबक थे, न अफलाक फलक थे, न समाक समक थे, न नूरी और नारी थे, न आबी और अफलाकी थे, तानी नूर मोहम्मद वाला देंदा सी चमका रहे। नाराए तकबीर, नाराए रिसाले, आमदे मुस्तफा, मरहबा मरहबा। बनी आदम की खुशबख्ती के सामा कर दिए तुमने, बनी आदम की खुशबख्ती के सामा कर दिए तुमने, किताबे जीस्त के रंगीन उनमा कर दिए तुमने, और खजा छाई हुई थी हर तरफ गुलजारे हस्ती में, नजर डाली जिधर जश्ने बहारा कर दिए। तो मेरे अजीज भाई, मुझे इनसे बड़ा प्यार है, इन सबसे बड़ा प्यार है, इनके वालदे ग्रामी से भी मेरा एक बड़ा प्यार का रिश्ता था, इनसे भी है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से कायम दायम रखे। इन्होंने आज की इसी साले सवाब की मजलस को मजलसे मीलाद के खूबसूरत लफाफे में पेश किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके वालदे ग्रामी, दादा जान, दादी जान, पूरे खानदान के दर्जात बुलंद फरमाए, और अल्लाह करीम सुबह कियामत तक इनकी आने वाली नस्ल को सरकार के इश्क मोहब्बत की कहरात अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।